हेलो, मैं डॉक्टर डी कुलदीप, इलेक्ट्रो होम्योपैथ फिजिशियन। आज आपसे हम परिचर्चा करेंगे इलेक्ट्रो होम्योपैथिक मेडिसिन की एक फार्मूले की, जो कि सूखी खांसी के लिए बेहतरीन मेडिसिन है। और साथ में हम परिचर्चा करेंगे कि इस औषधि को किस डाइल्यूशन में और कितनी मात्रा में और कितनी बार लें, जिससे आप सूखी खांसी से पूर्णतः राहत पा सकें। इसके लिए अब आप S1C5P2 फर्स्ट डाइल्यूशन में लेकर, जो कि फर्स्ट डाइल्यूशन अगर आपको बनाना है तो D3 से S1C5 और P2 का 10 ड्रॉप यानी 10 बूंद 10 ml के ड्रॉपर में लेकर, और उसमें 10 बूंद S1 और C5 और P2 का डालकर उसमें डिस्टिल वाटर भर देते हैं और उसको स्टॉक लगा लेते हैं 48। और इस बने हुए फार्मूले को हम दिन में 4 से 5 बार 10 बूंद थोड़े से गुनगुने पानी से देते हैं, या डायरेक्ट जुबान पर भी इस औषधि को दिन में 4 से 5 बार ले सकते हैं। और इस तरह इसको अगर लगातार आप 5 से 7 दिन तक लेते रहेंगे, खांसी से पूर्णतः स्वस्थ हो जाएंगे। और औषधि पहले दिन से ही लेंगे, आपको 1-2 घंटे में काफ़ी राहत मिल जाएगा। जो गले में चुभन होगी, खराश होगा और बार बार जो सूखी खांसी आ रही है, उसमें तुरंत लाभ मिलेगा। यह सूखी खांसी के लिए रामबाण फार्मूला है। इसको आप S1C5 और P2 फर्स्ट डाइल्यूशन में तैयार करके 10 ड्रॉप हल्के गुनगुने पानी में लें। इसी तरह का ज्ञानवर्धक एवं स्वास्थ्यवर्धक फार्मूला देखने के लिए इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। थैंक यू।